तो अगर तू अपने घर के बाहर एक गड्ढा खोदना स्टार्ट करेगा तो सिर्फ 30 मीटर खोदने के बाद ही उस गड्ढे से पानी निकलने लगेगा। लेकिन अगर तू इसे इग्नोर करके फिर भी गड्ढा खोदता रहा और खोदते खोदते तू अर्थ की एक साइड से दूसरी साइड तक गड्ढा कर दे और फिर उस गड्ढे में कूद जाए। अब अगर हम अंदर के लावा और हाई प्रेशर को इग्नोर करें तो तू सोच रहा होगा कि तू अपने घर से इस गड्ढे में कूदकर सीधा बिना टिकट अमेरिका पहुंच जाएगा। लेकिन ब्रो ऐसा होगा नहीं ब्रो, क्योंकि तूने ये गड्ढा इंडिया से खोदा है और इंडिया से खोदा हर एक गड्ढा पैसिफिक ओशन में निकलता है। तो मतलब अगर तू अपने घर से धरती के आर पार करेगा, इस गड्ढे में कूदेगा तो सीधा बकरा वाले के पास पहुंच जाता है, जहाँ पर बकरे बहुत सस्ते मिलते हैं। तो अगर आपको भी बकरे खरीदने हैं तो आज ही कांटेक्ट करें।